पता ही था। Level 63 भाई फक भाई तो प्लेयर स्पेक्टेटर level 69 भाई इसका प्लेयर तो स्पेक्टेटर भाई मैं टॉयलेट करके आया। ओके तब तक खेलो 13 ओके सेटिंग्स गेम अराउंड 13 कन्फर्म हेलो भाई हेलो भाई हेलो भाई भाई कुछ नहीं भाई आप प्रो प्लेयर स्किल आपको बुलाया और क्या भाई यार मेरा भाई आईडी डिलीट हो गया मतलब हैक हो गया यार वो पहले वाला यार 60 लेवल का था एरो एरो आर्मी का था नाम एरो आर्मी था उसने साला हैक कर दिया कहीं से पता ही नहीं चला गेम में 3-4 हैकर आते थे उस टाइम पे रैंक मैच नया नया स्टार्ट हुआ था ना अरे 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 आराम से आराम से आराम से आराम से ओए मैं शराबी शराबी मजा आ गया भाई तुम लोग तो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट नहीं करते तो बोला तो आपको फिर क्या वैसे मैं किधर है मैं तो खुद ही नोबड़ा हूँ वैसे मैं क्या कर बंदा बंदा भाई चालाक पीछे से आके मार रहा है मैं एक्चुअली रिकॉर्ड कर रहा हूँ यूट्यूब पे डालने के लिए वन टैप इसको उसको मारते तब तक मैं इसको लूट गया तो बाद में थॉमसन लेके कोई ना भाई इमोट दिखाओ नेशर अभी मजा आ गया 7-0 से आ जाएंगे
और एक कस्टम है, खेलोगे? अरे टूर्नामेंट खेलोगे क्या हमारे साथ? अरे नहीं, कुछ रजिस्टर वजिस्टर नहीं करने का, सिर्फ मैं आपको बुलाऊंगा तो आ जाना। आप कितने बजे खेलते हो बताओ, उस टाइम से मैं देखता हूँ कौन सी टूर्नामेंट रहेगी तो। सुबह 4 बजे? इतने बजे तो भाई देखूंगा, देखता हूँ मैं, अगर कोई मिलता है तो उस टाइम पे टूर्नामेंट। भाई ये बंदा बहुत ज़्यादा खेल रहा है यार, तो वन टैप तो दिखाई नहीं पड़ेगा अभी। भाई बहुत डैमेज है यार, ये कैसे नहीं मरा यार? लॉल दिखा रहा है यार। वो पैक कर रहे तेरे को पैक कर रहे तेरे को। ओए, इसने ये भी एम10 निकाल ले क्या? तेरे को खुद को नहीं पता? मार दो पूरा, वन टैप दे दे। सुबह सुबह कस्टम खेलने का मजा ही कुछ और है। अरे हमारे पास 6 कस्टम है हमारे ग्रुप के पास, तो वो करेगी आज, इसके लिए बोला आप खेलोगे क्या? हाँ भाई, वो भी हम लोग भी वैसे ही करते, पर पूरा स्क्वाड है ना हमारा, तो इसके लिए फिर ये होता है। भाई बंदा पूरा रेड डैमेज है, एक डेजर्ट, एक यूएसपी का गोली मारे को मर जाएगा वो। हिल कर रहा है, हिल कर रहा है। ओपी। अरे हाँ, मैंने वो कैरेक्टर स्किल नो किया है ना, तो फिर ये लोग चिढ़ते हैं ना, कैरेक्टर स्किल ऐसा किया वैसा किया। इमोट दिखा, इमोट दिखा। वो ले इमोट दिखाते यार, आप लोग भी इमोट दिखाएंगे तो। रिपेयर किट देना है एक। थैंक यू ब्रो। हाँ, कोई कौन सी तो दे दो, एसएमजी। कोई मजा आ गया। MP5 की डबल एक्यूरेसी बहुत अच्छी चलती है, ओनली ओनली हेड लगता है। हाँ, क्रोनो भी ओपी है। नहीं, उसकी स्किन क्रोनो कैरेक्टर अभी अच्छा है वो, इसलिए। भाई बहुत ज़्यादा डैमेज है, गुस्सा बहुत आता है यार, सही भाई बहुत आ। ग्लू वॉल तोड़ रहा है। अरे भाई पता पता पता। अरे बंदा है ना साला, बहुत ये कर रहा है मेरे को, गुस्सा आ रहा है मेरे को अभी। शराबी शराबी।
लास्ट में हम लोग जीतेंगे ना, इन लोग को मतलब जानबूझ के जिता देना कि तो मजा नहीं आएगा ना कस्टम खेलने को। मतलब जब भी हमारा 6 स्कोर होएगा तभी, बिना 6 स्कोर के नहीं, रिस्क नहीं लेने का बाबू। रैंक पुश कर रहा था, मेरे स्क्वाड ने तो भाई कल प्लेटिनम 3 पोस्ट कर दिया भाई, मैं तो अभी तक गोल्ड 2 पे ही हूँ। भाई कहते ही बेइज्जती का सीन ना। एक नॉक 1 टैप किल। चल नोबड़े, अभी तुम जाओ उसको मारने को, वैसे भी वो क्या ही करेगा अभी, वो बूढ़ पे कर लेके आएगा। कतई जहर हाँ हाँ, अभी आप जाओ 1v2 करने को, फिर अगला राउंड में जाऊंगा। मर गए तब भी कुछ नहीं, अपना राउंड ज्यादा है। चलेगा ना ब्रो? अरे हमारे एरो को एक, हाँ बोलो बोलो। चलेगा ना, कोई ना, आ जाऊंगा। हाँ हॉरर छोड़, अरे आप तो अरे आप तो ये खेल लेते, क्या बोलते उसको, आप हमारे साथ इसमें थे, क्या बोलते हैं, अरे यार टूर्नामेंट में थे आप, हॉरर स्क्वाड। सच्ची मजाक नहीं, हाँ आप जाओ 2v2 करो, मतलब 1v2 करो। मैं आया तो मैंने आपका लेवल देख के आपको ये किया था, मतलब केडीवीडी देख के आपको ये भेजा था, और आपने एक्सेप्ट कर लिया था। लाइफ है, आराम से खेलो। अरे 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 अरे, आ रहा आ रहा आ रहा आ रहा। लग गए 4 भाई, लग गए। लैग हो रहा है। अरे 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 अरे, अटक गया अटक गया अटक गया। अरे यार, कोई ना, मजा आया भाई। अभी मैं, अरे नहीं, ये वॉल तो ऐसे ही लगाया, सिटअप वॉल देखोगे तो भाई। अरे मेरा यूट्यूब चैनल है, उसको जाके ये कर देना सब्सक्राइब, मन करे तो, जबरदस्ती नहीं। हाँ, ओके ब्रो। नाम क्या है, गैंग वाइपर ना? हाँ गैंग वाइपर ही है। कतई नूब। और वही मेरे को रोज, हमारे इधर रहता है ना वो बंदा, तो रोज रोज चिढ़ाता है। उसको बोला आज आजा 1v1, तो बोला नहीं 2v2 खेलेंगे। बोला, ठीक है। उर्रे भाई, क्या ही कैंपर है, सो गया था, सो वॉल मेरे। कोई ना कोई ना, इमोट दिखा रहा है, आप मार दो, 1v2 करो। कोई कतई जो है, नहीं नहीं, कोडेंगे तो क्या हुआ, तब तक आपने हील हो जाएगा। वो हाँ, वो सामने वाले लेफ्ट वॉल की इधर।
हाँ हाँ, नीचे का है एक बंदा। भाई अरे क्यूपिड्स कार्ल मेरे को मिल गई थी, पर वो मिली ही नहीं, क्लेम ही नहीं हुआ भाई। हाँ वही दिवाली की इसमें मिल रही थी मेरे को। अच्छा, मेरे को क्यूपिड मिली थी पर वो क्लेम ही नहीं हुई, कुछ तो सीन हो गया गलत वाला। कतई जहर, इसको खत्म करो पूरा, उसके बाद ही जाओ। मार दिया। कतई जहर। ठीक है। अरे अभी खेलने दो, अभी मैं 1v2 कर जाऊंगा ना। एक को आप एक को मार दो और फिर एलिमिनेट हो जाओ। मतलब सेम ही प्लान बोल दिया, कुछ अलग नहीं बोला। हाँ आप मार दो जब तक मैं छुपता हूँ। सामने देखो। पता ही मजा आ गया। भाई मर तो नहीं जाओगे ना। एक नौके में जा रहा हूँ, एलिमिनेट हो रहा हूँ। एक नौके, आप भी एलिमिनेट हो जाओ। हाँ दे दो दे दो। और एक को मार के फिर एलिमिनेट हो जाओ, मजा आ रहा है बहुत ज्यादा। अभी मर जाओ एलिमिनेट। लाइक दे दो भाई, लाइक दे दो पहले। भाई मैं अभी चला रहा हूँ डबल AWM, आप भी ले लो डबल AWM। अरे ट्राई करने में क्या जाता है, वैसे भी हम जीतने वाले हैं। ओके बाय। ओके। पता ही जहर वाला। मैं लैग क्यों हो रहा है? हाँ इसके बाद पूरा मारेंगे, रिस्क नहीं लेने का बाबू। अरे घर के ऊपर चढ़ा के बंदा। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, मैं मर गया मैं मर गया। इमोट दिखा रहे साले, नूबड़े खेलने को नहीं आता साला। लॉल। आपके पास लॉल इमोट है क्या? हाँ मेरे पास भी है, इसमें मिला था लॉगिन में ना कुछ तो। हाँ कतई जहर हेड देख के। नहीं इसके हाथों नहीं मर रहा, गैप पे गैप पे गैप पे गैप पे। हॉरर स्क्वाड कितने लेवल की, मैक्स लेवल की गिल्ड है ना? कोई ना, तब भी चल जाएगा भाई। अभी मारो, हाँ ये राउंड में मारो, ये राउंड में अभी इन लोग को मारना पड़ेगा, नहीं तो वाट लगेंगे अपनी। वन टेप खेलो पर। अरे डेजर्ट ईगल और एक ले सकते थे, दो ना मेरे को। तेज है।
आपके लो। मैं तब तक दूसरे वाले को ढूंढता हूँ। भाई दोनों उधर ही है। कंट्रोल कंट्रोल। हाँ जी। ओए हेडशॉट दे दिया। भाई अपन हार रहे तो नहीं वाले था। फीलिंग क्यों आ रही है मेरे को। अच्छा एक को ले लिया। कोई ना ओके ओके। ये बोट इसको आप ले लोगे। ओए भाई क्या ही नूबड़ा है। अभी अभी सच्ची में खेलो नहीं तो वाट लगनी है अपने वाली। कोई ना। मैं तो इधर से जा रहा हूँ। कवर कवर से जाना है। हाँ जीत जाएंगे हारेंगे नहीं। एक बार बंदे स्पॉट कर रहा हूँ फिर अच्छे से खेलूंगा। आ रहा हूँ। अरे भाई एक इधर है। इमोट का क्या मारो इमोट। एक आ गया आपके पास। 30 का मिला। हाँ हाँ वो इधर ही है। चलेगा चलेगा। रुको मैं मारता हूँ इसको। आप इधर रहो मैं मारता हूँ। ओए इमोट मत दिखा बदसूरत साले। 2 गोले में मार दूंगा। उर्रे भाई। वेट मत कर दी वाह। अबे आ जाओ ग्रुप में आ जाओ इन लोग से बोलते। गेमर भाई। जहर मजा आ गया। क्या हुआ मिनी बीस्ट क्या चल रहा है हालचाल। ये देख भाई टीएलजी युवराज भाई ये प्रो प्लेयर है भाई। क्या हुआ। अच्छा। अरे टीएलजी युवराज